नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बाबू सिंह पाल द हेल्थ फिटनेस चैनल में। मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ जैसे कि सर्दी जुकाम एलर्जी वगैरह उसमें काम होने खांसी ऐसी वगैरह आने वाली उसकी दवा में के बारे में आज आपको रिव्यू देने जा रहा हूँ। जैसे कि बताने जा रहा हूँ अस्ताकाइन पी के बारे में। यह किस काम आती है, किन किन चीज़ों में यूज होती है। इसमें पाया जाता है अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, ट्रोटिलकिन सल्फेट, ग्लूवेंसिन ओरल ड्रॉप। यह ड्रॉप सर्दी जुकाम एलर्जी सांस चलना खांसी आना सर्दी से सीने में घड़घड़ाहट होना उसके लिए बहुत ही अच्छा काम करती है दोस्तों। जी हाँ, और लाइफ स्टार फार्मासिस्ट कंपनी की है। जी हाँ दोस्तों, यह ब्रांडेड कंपनी है जिसकी एमआरपी की बात की जाए तो 50 रुपये यानी कि 50 रुपये है। और दूसरी प्रोडक्ट की बात की जाए दोस्तों तो दूसरा प्रोडक्ट है हमारा क्लेवेक्टम ड्राई सिरप। जी हाँ दोस्तों, यह किस काम आता है वो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। जैसे कि ये एक एंटीबायोटिक है। जी हाँ दोस्तों, ये एंटीबायोटिक है जैसे कि जिसमें पाया जाता है अमोक्सासिलिन पोटेशियम क्लोवलेनेट ओरल सस्पेंशन आईपी ड्राई सिरप है। जी हाँ दोस्तों, यह एंटीबायोटिक का काम करता है जैसे कि सर्दी जुकाम को सुखाने, यह हर सभी प्रकार की एलर्जी इन्फेक्शन में काम करता है। यह एंटीबायोटिक है, चाहे आप जिसमें दे सकते हैं चाहे जिस दवा में लगा सकते हैं, एंटीबायोटिक का काम करती है। जी हाँ दोस्तों, यह 30 ml की आती है यानी कि 3.3 ग्राम की आती है, वाटरप्रूफ में आती है। और इसकी कंपनी की बात की जाए तो एल्बर प्रोजेक्ट लिमिटेड कंपनी की है जिसकी एमआरपी 55 यानी कि 55 रुपये है और 10 पैसे है। ये दोस्तों, और अगले प्रोडक्ट की बात की जाए तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों। देखिए, यह बेटनेसोल है। जी हाँ दोस्तों, बेटनेसोल जिसमें पाया जाता है बीटा मेथाइलिन और सोडियम फास्फेट। ये जीएसके फार्मासिस्ट लिमिटेड कंपनी की है। यह 15 ml की आती है दोस्तों। और इसके यह किस चीज़ में काम करती है, जैसे कि यह सभी दवाओं के साथ मिलाकर दी जा सकती है, कोई भी साइड इफेक्ट ना हो, इसलिए यह एलर्जी के लिए ज़्यादातर यूज की जाती है। यह सभी में यूज हो सकती है, सर्दी जुकाम एलर्जी खांसी वगैरह उसमें ये बहुत ही अच्छा इसके रिजल्ट है। और अगले प्रोडक्ट की बात की जाए तो दोस्तों यह ऑस्ट्रो वी कम्प्लेक्स ड्रग सिरप जिसमें विटामिन विवारा विट एल लाइसेंस फॉलिक एसिड ड्रॉप। जी हाँ दोस्तों, ये नेचुरल है। और इसकी कंपनी की बात की जाए दोस्तों तो है ऑस्ट्रोलैब लिमिटेड कंपनी की है जिसकी एमआरपी की बात की जाए तो 63 यानी कि 63 रुपये है। और इसके एक किस चीज़ में काम आती है, जैसे कि बच्चे में सर्दी जुकाम खांसी से कमज़ोर हो जाते हैं तब दी जाती है ड्रॉप। यह विटामिन की कमी को दूर करती है और पाचन शक्ति को बढ़ाती है और बच्चों को तंदुरुस्त रखती है। यह इन चीज़ों में काम आती है। और अगर वेटनीसोल की एमआरपी की बात की जाए तो वेटनीसोल की एमआरपी 16 रुपये है। जी हाँ दोस्तों, वेटनीसोल की एमआरपी 16 रुपये। और ऑस्टोबिकम्प्लेक्स की एमआरपी है 63 रुपये। वो मैंने आपको बता दिए पहले। थैंक यू। और दोस्तों, ये आपको डोजेस के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसकी डोजेस आपको बच्चे की उम्र के हिसाब से देने हैं। जैसे कि बच्चा 1 साल का हो महीने में, या फिर 1 साल से कम हो या 1 साल से ज़्यादा हो, वो उसके उम्र के हिसाब से डिपेंड करता है। ये है दोस्तों, उम्र के हिसाब से। जैसे कि आपको अगर
6 महीने 5 महीने का बच्चा है तो 4 या 5 दिन पिला सकते हैं, और 1 साल से ऊपर है तो आप 2 ml पिला सकते हैं। और अगर 2-3 साल का बच्चा है तो आप उसको 5 ml, वो 5 ml से ज़्यादा भी पिला सकते हैं, वो आपके डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेंगे। हाँ दोस्तों।